दोस्तों नमस्ते। देखिए यहाँ पे बैठे हुए थे, सब लोग बैठ के खाना खा रहे थे। और ये देखो, ये चीज आप जानते हैं क्या चीज है? जरा नजदीक में कैमरा लाओ, ये दिखाते हैं। ये देखो कैसी है ये चीज, क्या है इसको देखिए आप सब गौर से। देखिए इसका इतना भारी चंगुल है, दोनों साइड से ऐसे देखो, इतना भारी चंगुल है। दिखाई दे रहा है? देखो पूरा दिखाई दे रहा है, साफ आ रहा है। और यहाँ से यहाँ पर ऐसे नीचे करके सब बैठे थे और ये जा रहा था। इसको, ये चीज है, इसको लोग बोलते हैं, ये इसके काटने से आदमी खलास हो जाता है, बचता नहीं है।